ये देखो मेरे प्लांटर स्टैंड। आज पेंटर भैया घर पर कुछ काम से आए थे तो मैंने लगे हाथ अपने प्लांटर स्टैंड पे भी पेंट करा लिया। ये प्लांटर स्टैंड मैंने कुछ दिन पहले ही ये खिड़की की ग्रिल से बनवाए थे। मैंने घर की कोई वेस्ट चीज़ नहीं छोड़ी। ये 20-30 साल पुरानी टेबल बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी। इसको भी मैं प्लांटर स्टैंड के रूप में यूज़ करूँगी। मैंने तो मटके की तिपाई और कूलर स्टैंड को भी प्लांटर स्टैंड बना लिया है। वैसे तो ये मैंने बिना पेंट के ही रख लिए थे, पर अब मैं इनको पेंट कराने के बाद रखूँगी ताकि ये और भी ब्यूटीफुल लगें। ये पहले भी काफ़ी अच्छे लग रहे थे, अब दोबारा से मैं इनको अच्छे से अरेंज करके नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। हर हर महादेव।